अब हम CVS कार्डियोवास्कुलर सिस्टम स्टार्ट करेंगे। इसमें सबसे पहले हम हार्ट साउंड पढ़ेंगे। अब बाकी के भी टॉपिक्स धीरे धीरे CVS के कवर करते जाएंगे। तो हार्ट साउंड ईजी टॉपिक है, इसे ज़्यादा टफ नहीं समझना है, कॉम्प्लिकेट नहीं करना है, ध्यान से सब चीज़ समझेंगे तो ईजिली समझ में आएगा। तो हार्ट साउंड को स्टार्ट करने से पहले हम हार्ट की थोड़ी एनाटॉमी को रिमाइंड कर लेते हैं, इन जनरल देख लेते हैं। क्यों हार्ट की एनाटॉमी देखना ज़रूरी है? क्योंकि हार्ट में जो भी वॉल्व्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे ट्राइकस्पिड वॉल्व, मिट्रल वॉल्व, आयोटिक वॉल्व, पल्मोनरी वॉल्व, जो भी वॉल्व प्रेजेंट होते हैं, जब वो ओपन होते हैं और क्लोज़ होते हैं, जब वो खुलते और बंद होते हैं, उनके खुलने और बंद होने की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होता है, उसी से हार्ट साउंड जनरेट होता है। इसलिए हार्ट की एनाटॉमी देख लेते हैं। ये राइट साइड ऑफ द हार्ट हो गया एंड ये लेफ्ट साइड ऑफ द हार्ट हो गया। राइट साइड में ये राइट एट्रियम है एंड ये राइट वेंट्रिकल है। राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल्व होता है वो होता है ट्राइकस्पिड वॉल्व। तो ये चीज़ याद रखना है कि राइट साइड में ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है। फिर लेफ्ट साइड में क्या हो गया? लेफ्ट एट्रियम एंड ये नीचे लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल्व होता है वो होता है मिट्रल वॉल्व। तो लेफ्ट साइड मिट्रल वॉल्व प्रेजेंट होता है एंड राइट साइड ट्राइकस्पिड वॉल्व प्रेजेंट होता है। और ये हो गया आयोटिक वॉल्व, जो लेफ्ट वेंट्रिकल से आयोटा निकलती है, उसमें जो वॉल्व प्रेजेंट होता है उसे कहते हैं आयोटिक वॉल्व। फिर वो लेफ्ट वेंट्रिकल से आयोटा पूरे बॉडी को ब्लड पहुंचाता है। और फिर यहाँ हो गया पल्मोनरी आर्टरी में पल्मोनरी वॉल्व। ये जो पल्मोनरी आर्टरी लंग्स में ब्लड ले जाती है प्यूरिफिकेशन के लिए, तो पल्मोनरी आर्टरी में जो वॉल्व प्रेजेंट होती है उसे कहते हैं पल्मोनरी वॉल्व। तो हमने 4 वॉल्व देख लिया, पल्मोनरी वॉल्व, आयोटिक वॉल्व, ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड मिट्रल वॉल्व। तो ये 4 वॉल्व के ओपनिंग और क्लोजिंग की वजह से ही जो साउंड जनरेट होता है, उसकी वजह से हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। अब हार्ट साउंड देख लेते हैं। बेसिकली हार्ट में 4 टाइप के साउंड सुनाई देते हैं, इसलिए उसे दे दिया गया नाम S1, S2, S3 एंड S4। S1 फॉर हार्ट साउंड 1, S2 हार्ट साउंड 2, S3 हार्ट साउंड 3 एंड S4 हार्ट साउंड 4। 4 टाइप्स के साउंड सुनाई देते हैं। और मेनली जब हम CVS एग्जामिनेशन करते हैं, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम का एग्जामिनेशन करते हैं, तो 4 पार्ट में करते हैं। हर टाइप के एग्जामिनेशन को बेसिकली किसी भी सिस्टम को एग्जामिन करते हैं तो 4 क्राइटेरिया से करते हैं: इंस्पेक्शन, पाल्पेशन, परकशन एंड ऑस्कल्टेशन। तो हार्ट साउंड हमें ऑस्कल्टेशन के पार्ट में सुनाई देगा। जब हम स्टेथोस्कोप से ऑस्कल्टेट करेंगे तो हमें हार्ट साउंड मिलेगा। तो जब हम चारों हार्ट साउंड को सुनेंगे, साउंड 1, साउंड 2, साउंड 3, S4, सब साउंड को सुनेंगे तो सबका लोकेशन अलग रहेगा। जब हम चेस्ट पे स्टेथोस्कोप को रखेंगे ऑस्कल्टेट करने के लिए, तो स्टेथोस्कोप को डिफरेंट एरियाज़ पे रखेंगे। साउंड 1 के लिए अलग एरिया पे ऑस्कल्टेट करेंगे, साउंड 2 पे अलग चेस्ट के लोकेशन पे स्टेथोस्कोप के रख के ऑस्कल्टेट करेंगे, साउंड 3 के लिए अलग चेस्ट एरिया पे ऑस्कल्टेट करेंगे। तो सबका लोकेशन, सबका एरिया चेस्ट पर अलग अलग होता है। तो सबसे पहले हम लोकेशन देख लेते हैं, एरिया देख लेते हैं। तो इधर लोकेशन हो गया और इधर हार्ट के साउंड्स हो गए। जो फर्स्ट हार्ट साउंड है साउंड 1, वो हमें कहाँ सुनाई देगा? सेकेंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस, जो चेस्ट में सेकेंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस है, जब वहाँ हम स्टेथोस्कोप रखेंगे और ऑस्कल्टेट करेंगे तो हमें साउंड 1 सुनाई देगा। लाइक स्टर्नम हो गया, ये राइट साइड हो गया चेस्ट का एंड ये लेफ्ट साइड हो गया। तो हम जब उसको पाल्पेट करके सेकेंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस पे, जैसे ये क्लैविकल्स हो गए, यहाँ होता है इंटरनल जुगुलर नॉच, इंटर क्लैविकुलर नॉच, ये हो गया इंटर क्लैविकुलर नॉच और इसे जुगुलर नॉच भी कहते हैं। यहाँ से जब हम नीचे जाएंगे तो हमें एक बोनी प्रोमिनेंस मिलेगा, उसे कहते हैं एंगल ऑफ लुइस। वहाँ से पाल्पेट करेंगे तो ये डायरेक्ट हमें मिल जाएगी सेकेंड रिब। सेकेंड रिब के नीचे मिलेगा हमें सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस, ये हो गई सेकेंड रिब, ये हो गया सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस। तो राइट साइड का सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में हमें जब वहाँ उस एरिया पे, उस लोकेशन पे हम जब चेस्ट के स्टेथोस्कोप को रखेंगे तो हमें साउंड 1 ऑस्कल्टेट होगा। ऑस्कल्टेट करने के लिए बेसिकली हमें रिब्स को पाल्पेट करने आना चाहिए। जब हम रिब्स को पाल्पेट कर पाएंगे तभी तो हम इंटरकोस्टल स्पेसेस को काउंट कर पाएंगे। तो इन जनरल मैं आपको बता देती हूँ कि रिब्स को कैसे काउंट करते हैं और इंटरकोस्टल स्पेस को कैसे पता करते हैं, और फिर उसी लोकेशन पे हम कैसे डिफरेंट हार्ट साउंड को समझते हैं कि यहीं ऑस्कल्टेट होगा। तो मैंने यहाँ डायग्राम बनाई हूँ, ड्रॉ करी हूँ। ये ब्लू वाले हो गए क्लैविकल, ये राइट साइड का क्लैविकल हो गया एंड ये लेफ्ट साइड का क्लैविकल हो गया। तो इन बिटवीन द क्लैविकल्स ये एरिया होता है जुगुलर नॉच या फिर इंटर क्लैविकुलर नॉच। तो जब हम यहाँ से फिंगर से पाल्पेट करेंगे
जुगुलर नॉच से। अब जब नीचे ट्रेस करेंगे फिंगर को तो जो एक बोनी प्रोमिनेंस फील होगा उसे कहते हैं हम एंगल ऑफ लुइस। एंगल ऑफ लुइस के जस्ट साइड में जो रिब हमें मिलेगी वो होती है सेकेंड रिब। तो ये लेफ्ट साइड की सेकेंड रिब हो गई एंड ये राइट साइड की सेकेंड रिब हो गई। सेकेंड रिब के नीचे ये क्या हो गया, ये वाला स्पेस सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस, ये लेफ्ट साइड का सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस हो गया एंड ये राइट साइड का सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस हो गया। फिर ये हमें मिल गई थर्ड रिब, ये लेफ्ट की थर्ड रिब हो गई, ये राइट की थर्ड रिब हो गई, ये लेफ्ट का थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस हो गया एंड ये राइट का थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस हो गया। तो हमें पाल्पेट करने आना चाहिए, रिब्स को काउंट करने आना चाहिए, फिर हम डिफरेंट एरियाज़ को समझ पाएंगे कि हाँ यहाँ फर्स्ट हार्ट साउंड मिलेगा, यहाँ सेकेंड हार्ट साउंड मिलेगा और यहाँ थर्ड हार्ट साउंड मिलेगा। तो अब एरियाज़ देख लेते हैं। जो फर्स्ट हार्ट साउंड मिलेगा वो हमें सेकेंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस में मिलेगा और उस एरिया को कहते हैं आयोटिक वॉल्व एरिया। और जो हमें साउंड 2 मिलेगा वो कहाँ मिलेगा, थर्ड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस में। लेफ्ट साइड का थर्ड रिब काउंट करेंगे और उसी के जस्ट नीचे थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस मिलेगा लेफ्ट में, तो वहाँ हमें साउंड 2 मिलेगा। इस एरिया को क्या बोलते हैं, अर्ब्स पॉइंट। थर्ड हार्ट साउंड हमें क्या मिलेगा, फोर्थ लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस में, लेफ्ट एक्सटर्नल बॉर्डर में, और उस एरिया को हम बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व एरिया। एंड साउंड 4 मिलेगा फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, लेफ्ट साइड के मिड क्लैविकुलर लाइन में, और उस एरिया को हम कहते हैं मिट्रल वॉल्व एरिया। तो ये सब याद रखना है कि साउंड 1 कौन से एरिया में मिलेगा, कौन से एरिया में, और उस एरिया का नाम क्या है। साउंड 2 कहाँ मिलेगा, कौन से इंटरकोस्टल स्पेस में मिलेगा और उस एरिया को अर्ब्स पॉइंट बोलते हैं। साउंड 3 कौन से इंटरकोस्टल स्पेस में फोर्थ में मिलेगा, लेफ्ट या राइट, लेफ्ट में मिलेगा, और इस एरिया को हम ट्राइकस्पिड वॉल्व एरिया बोलते हैं। तो ये सब एरिया के नाम भी याद रखना है और उसका लोकेशन भी याद रखना है। तो यहाँ डायग्राम के थ्रू बनाया गया है। ये आयोटिक एरिया हो गया, ये हो गया पल्मोनरी एरिया, ये हो गया अर्ब्स पॉइंट, ट्राइकस्पिड एरिया एंड मिट्रल एरिया। फिर अब देखते हैं हार्ट साउंड में। सबसे पहले हम कार्डियक साइकिल के थ्रू हार्ट साउंड समझ लेते हैं। कार्डियक साइकिल में कहाँ कहाँ हार्ट साउंड जनरेट होता है। तो सबसे पहले ये हार्ट है और ये हार्ट के चारों चैम्बर्स हो गए। लाइक ये राइट साइड ऑफ द हार्ट हो गया एंड ये लेफ्ट साइड ऑफ द हार्ट हो गया। ये चारों चैम्बर्स हो गए। तो जब सुपेरियर वेना कावा और इन्फीरियर वेना कावा से जब बॉडी से अपर पार्ट और लोअर एक्सट्रीमिटीज़ दोनों से ब्लड आता है तो अट्रिया में आता है सुपेरियर वेना कावा से, और अट्रिया सिस्टोल होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है। और जब अट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगा, सिकुड़ेगा, तो वो कहाँ ब्लड ट्रांसफ़र करेगा, ऑब्वियसली अट्रिया के नीचे वेंट्रिकल होता है। अट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगा, अट्रिया में सिस्टोल आएगा तो वो वेंट्रिकल में ब्लड ट्रांसफ़र करेगा। तो सबसे पहले क्या होता है, फर्स्ट स्टेप में अट्रिया सिस्टोल होता है, अट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होता है। और फिर जब अट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होता है तो कितना परसेंटेज ब्लड वेंट्रिकल में डालता है, 30% फिलिंग होती है वेंट्रिकल में। तो ये प्लस जो ऐसे प्लस बना है सर्कल में वो इंडिकेट कर रहा है कि ब्लड अभी अट्रिया में है और वो नीचे जा रहा है वेंट्रिकल में। 30% ब्लड वेंट्रिकल में फिल हो रहा है। ऑब्वियसली जब फिल हो रहा है तो वॉल्व ओपन होंगे, तभी तो वेंट्रिकल में ब्लड फिल हो रहा है। तो वॉल्व कौन से ओपन होंगे, राइट साइड में ट्राइकस्पिड वॉल्व ओपन होएगा एंड लेफ्ट साइड में मिट्रल वॉल्व ओपन होगा। तो ये जो ऐसे ग्रीन में बना है ये और ये ऐसे बना है तो ये इंडिकेट कर रहा है कि वॉल्व ओपन है, अट्रिया से ब्लड वेंट्रिकल में जा रहा है। जब दरवाज़ा खुला रहता है तभी तो हम एंटर करते हैं। ऐसे ही वॉल्व खुला है, राइट साइड में ट्राइकस्पिड वॉल्व खुला है और लेफ्ट साइड में मिट्रल वॉल्व खुला है। दोनों वॉल्व खुले हैं और ब्लड 30% वेंट्रिकल में फिल हो रहा है। सो ये फर्स्ट स्टेप हो गया। अब ब्लड अट्रिया से कहाँ आ गया, वेंट्रिकल में। तो यहाँ ये नीचे प्लस और सर्कल बन गया। ये इंडिकेट कर रहा है कि ब्लड अट्रिया से अब नीचे आकर वेंट्रिकल में अक्यूमुलेट हो गया। अब जब वो ऊपर से नीचे आ गया तो ऑब्वियसली वॉल्व क्लोज हो जाएंगे। जो दरवाज़ा खुला था, जब पूरी पब्लिक अंदर आ जाएगी तो गेट बंद हो जाएगा। ऐसे ही ब्लड ऊपर से नीचे आ गया, वेंट्रिकल में आ गया अट्रिया से, तो अब वो गेट बंद हो जाएगा, वो वॉल्व बंद हो जाएगा। तो अब ये वॉल्व जो मैंने ऐसे खोली थी अब ये ऐसे ऐसे हो गया, मीन्स ये वॉल्व अब बंद हो गए। कौन सी वॉल्व, जो वॉल्व खुली थी ट्राइकस्पिड वॉल्व राइट साइड की खुली थी और मिट्रल वॉल्व लेफ्ट साइड की खुली थी, तो दोनों वॉल्व बंद हो गई। अब ब्लड वेंट्रिकल में आ गया है। तो यहीं पे साउंड 1, हार्ट साउंड 1 जनरेट होता है। तो यहीं लिखा है ड्यू टू द क्लोजर ऑफ दिस ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड द मिट्रल वॉल्व। तो साउंड 1 कैसे जनरेट हो रहा है, क्योंकि ये जो ट्राइकस्पिड वॉल्व और मिट्रल वॉल्व जो ओपन थे वो क्लोज होने की वजह से, उनके बंद होने की वजह से क्या सुनाई दिया हमें, क्या जनरेट हुआ, हार्ट साउंड 1। अब ब्लड कहाँ है, वेंट्रिकल में। अब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा। पहले ब्लड अट्रिया में था तो पहले अट्रिया में सिस्टोल हो रहा था, अट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो रहा था। लेकिन अब ब्लड वेंट्रिकल में है तो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा।
तो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा, लेकिन ऊपर की भी वॉल्व बंद है और जो आगे राइट साइड में पल्मोनरी आर्टरी है, पल्मोनरी ये राइट साइड हो गया, ये जो पल्मोनरी आर्टरी है, पल्मोनरी वॉल्व भी बंद है राइट साइड की पल्मोनरी आर्टरी में, एंड लेफ्ट साइड है आयोटा, आयोटा की वॉल्व भी बंद है, आयोटिक वॉल्व भी बंद है। और ऊपर की जो पहले की 2 वॉल्व थी, ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल्व, वो तो ऑलरेडी बंद हो चुकी है। तो हर जगह से वॉल्व बंद है, लेकिन ब्लड वेंट्रिकल में है और वेंट्रिकल अभी कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, लेकिन वॉल्यूम तो चेंज नहीं हो रहा है ब्लड का। जो वेंट्रिकल में ब्लड जमा हो गया उसका वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है। क्यों नहीं चेंज हो रहा है? क्योंकि सब जगह की वॉल्व बंद है। राइट साइड में ट्राइकस्पिड वॉल्व भी बंद है, लेफ्ट साइड में मिट्रल भी बंद है, और आगे की पल्मोनरी वॉल्व भी बंद है, और आयोटिक वॉल्व भी बंद है। जैसे इमेज में दिख रहा है, ये आयोटिक वॉल्व भी बंद है, पल्मोनरी वॉल्व भी बंद है, और ये दोनों वॉल्व तो ऑलरेडी बंद हो गई है। तो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, लेकिन ब्लड का वॉल्यूम उतना ही है। क्यों वॉल्यूम उतना है? क्योंकि पूरे वॉल्व बंद है और पूरा वॉल्यूम वेंट्रिकल में है, वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा ब्लड का। इसलिए इस वाले स्टेप को क्या बोलते हैं? आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकल। वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है और वॉल्यूम सेम है ब्लड की। अगर कोई वॉल्व खुला रहता है तो ब्लड की वॉल्यूम बदल जाती, लेकिन आइसो वॉल्यूमिक है, वॉल्यूम बदल नहीं रहा है। तो सेकेंड स्टेप में ये हो गया। और इधर ही साउंड 1 जनरेट हो रहा है। साउंड 1 कैसे जनरेट हो रहा है? ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड मिट्रल वॉल्व। अब वेंट्रिकल में पूरा ब्लड जमा हो गया। अब ब्लड को आगे भी तो जाना है, तो आगे जाने के लिए कौन सी वॉल्व खुलेगी? राइट साइड में पल्मोनरी आर्टरी के अंदर पल्मोनरी वॉल्व खुलेगी, और यहाँ हो गई आयोटिक वॉल्व। लेफ्ट साइड में आयोटा से आयोटिक वॉल्व खुलेगी, और ये एरो इंडिकेट कर रहा है कि ब्लड जा रहा है। पल्मोनरी वॉल्व से कहाँ जाएगा ब्लड? लंग्स में प्यूरिफिकेशन के लिए, और लेफ्ट साइड में आयोटा से जाएगा पूरे ब्लड में आयोटिक वॉल्व के थ्रू। तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल हो रहा है, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है और ब्लड आगे फर्दर पहुंचा रहा है। तो यहाँ से जो साउंड जनरेट होता है उसे कहते हैं हम इजेक्शन क्लिक। इसे याद रखना है, इजेक्शन क्लिक साउंड कैसे प्रोड्यूस हो रहा है? किसकी ओपनिंग से? आयोटिक और पल्मोनरी वॉल्व की ओपनिंग की वजह से। ये पल्मोनरी वॉल्व है और ये आयोटिक वॉल्व है। इन दोनों ओपनिंग की वजह से ये दोनों वॉल्व जब खुलते हैं उसकी वजह से क्या साउंड जनरेट हो रहा है? उस साउंड को कहते हैं इजेक्शन क्लिक। यहाँ हो गया वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो गया। अब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हुआ है तो ऑब्वियसली रिलैक्स भी होगा। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या आएगा? रिलैक्सेशन ऑफ वेंट्रिकल। जो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, ब्लड को आगे पंप कर रहा था, पल्मोनरी आर्टरी से लंग्स में पंप कर रहा था, आयोटा से ब्लड में बॉडी के थ्रू पूरा बॉडी को पंप कर रहा था, तो अब वही वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होने की जगह अब रिलैक्स भी होगा। पहले कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, तो अब स्टेप आएगा रिलैक्सेशन ऑफ वेंट्रिकल। तो ये जो रिलैक्स कैसे होगा? ये दोनों वॉल्व जो ओपन हुई थी वो क्लोज हो जाएगी। राइट साइड में पल्मोनरी वॉल्व और लेफ्ट साइड में आयोटिक वॉल्व दोनों क्लोज हो जाएगी। अपना जितना भी ब्लड जाना था वो सब पल्मोनरी आर्टरी में और आयोटा में पूरा ब्लड चला गया, जितना जाना था, जितनी वॉल्यूम जानी थी चली गई, और अब जितना वॉल्यूम बचा है वो इतना कांस्टेंट रहेगा। इसलिए इसको क्या बोल रहे हैं? आइसोवॉल्यूमिक रिलैक्सेशन ऑफ वेंट्रिकल। वेंट्रिकल रिलैक्स हुआ है, वॉल्व क्लोज हो गई है, जो ओपन हुई थी दोनों साइड की वो क्लोज हो गई है, और वॉल्यूम उतना ही रहेगा, जितना ब्लड गया वो उतना लंग्स में पहुंचा देगा और बॉडी में पहुंचा देगा। तो इसी से साउंड 2 जनरेट होगा। जो हार्ट का साउंड 2 है वो जनरेट होगा। वो कैसे जनरेट हो रहा है? ये जो वॉल्व खुली थी, पल्मोनरी वॉल्व और आयोटिक वॉल्व, वो अब बंद हो गई। इन दोनों के बंद होने की वजह से जो साउंड सुनाई दे रहा है वही है साउंड 2। अब वेंट्रिकल पूरा पैक हो गया। ऊपर की भी वॉल्व जो ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल्व थी वो भी बंद है, एंड पल्मोनरी एंड आयोटिक वॉल्व भी बंद है। तो वेंट्रिकल पूरा, इनका मतलब वेंट्रिकल का काम हो गया। अब वापस आर्टरिया से वेंट्रिकल में ब्लड आएगा, क्योंकि वेंट्रिकल में अब ब्लड ही नहीं है। पूरा ब्लड उसने पल्मोनरी आर्टरी में लंग्स में दे दिया और आयोटा में बॉडी में दे दिया। अब वेंट्रिकल के पूरे वॉल्व भी बंद हो गए सब साइड के, तो अब आर्टरिया से वापस वेंट्रिकल में ब्लड आएगा। तो आर्टरिया से वेंट्रिकल में जब ब्लड आएगा तो अगेन ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल्व ओपन होंगे। राइट साइड में ट्राइकस्पिड ओपन होगा, लेफ्ट साइड में मिट्रल वॉल्व ओपन होगा, और रैपिड वेंट्रिकल में फीलिंग होगी। तो स्टार्टिंग के फर्स्ट स्टेप में 30% वेंट्रिकल में फिलिंग हुई थी, तो बचा कितना? 70%। तो अब वेंट्रिकल में कितना ब्लड फिल होएगा? 70% वेंट्रिकल में फिल होएगा। और रैपिड इसलिए क्योंकि ये ग्रेविटी की वजह से फिल होएगा। इसमें कोई वेंट्रिकल को आर्टरिया में सिस्टोल नहीं करना पड़ रहा है, आर्टरिया को कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना पड़ रहा है ब्लड को वेंट्रिकल में देने के लिए। पहले वाले स्टेप में क्या था? आर्टरिया सिस्टोल, मतलब आर्टरिया कॉन्ट्रैक्ट हो रहा था तभी वेंट्रिकल में ब्लड जा रहा था। लेकिन इस वाले में क्या हो रहा है? रैपिड मीन्स आर्टरिया कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहा है, आर्टरिया अपने आप को सिस्टोल नहीं कर रहा है कि वेंट्रिकल में ब्लड जाए, रैपिडली जा रहा है, ग्रेविटी के थ्रू जा रहा है। कितना परसेंटेज ऑफ ब्लड? 70% ब्लड फील हो रहा है। कहाँ से? आर्टरिया से वेंट्रिकल में। और किसके वॉल्व के थ्रू हो रहा है? राइट साइड में
राइट साइड में है ट्राइकस्पिड वॉल्व और लेफ्ट साइड में है मिट्रल वॉल्व। इन दो वॉल्व के थ्रू अट्रिया से वेंट्रिकल में ब्लड आ रहा है, इसलिए इस स्टेप को क्या बोल रहे हैं, रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल्स। कितना, 70% ऑफ द ब्लड। और वहाँ कौन सी साउंड जनरेट हो रही है, ओपनिंग स्नैप साउंड प्रोड्यूस हो रही है। फिर इसके बाद अगेन वही साइकिल रिपीट होगी, फिर 30% ब्लड आएगा, फिर आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होएगा, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होएगा। फिर जब कॉन्ट्रैक्ट होएगा तो ये दोनों वॉल्व खुलेगी, लंग्स में जाएगा, बॉडी में ब्लड जाएगा, फिर ये दोनों वॉल्व बंद होएगी, फिर ऐसे साइकिल रिपीट होता रहेगा। सो अब समरी में देख लेते हैं कि कार्डियक साइकिल से हार्ट साउंड कैसे जनरेट हो रहा है। सबसे पहले अट्रिया से वेंट्रिकल में ब्लड आएगा। कैसे आएगा, जब अट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होएगा, अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो वेंट्रिकल में ब्लड आएगा। कितना परसेंटेज आएगा, 30% आएगा। उसके बाद जब इसको आने के लिए दोनों वॉल्व खुले रहेंगे, राइट साइड में ट्राइकस्पिड वॉल्व खुलेगा, लेफ्ट साइड में मिट्रल वॉल्व खुलेगा, अब वेंट्रिकल में पूरा ब्लड आएगा। और फिर उसके बाद ब्लड कहाँ आ गया, वेंट्रिकल में। अब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा क्योंकि ब्लड वेंट्रिकल के अंदर है। अब वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट होगा उसी टाइम साउंड 1 जनरेट होगा। क्यों, क्योंकि ये दोनों वॉल्व क्लोज हो गए हैं, ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल्व क्लोज हो गए हैं, तो साउंड 1 सबसे पहले जनरेट होगा। उसके बाद क्या आएगा, हमें इजेक्शन क्लिक की साउंड सुनाई देगी। इजेक्शन क्लिक क्यों सुनाई दे रहा है, क्योंकि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होएगा और जब कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ब्लड उसको आगे पास करना रहेगा। पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा की वॉल्व खुल जाएगी, पल्मोनरी आर्टरी की वॉल्व खुल जाएगी और एओर्टा की वॉल्व खुल जाएगी और ब्लड आगे जाएगा, और उसकी वजह से दोनों वॉल्व की खुलने की वजह से जो साउंड सुनाई देगा उसे कहते हैं हम इजेक्शन क्लिक साउंड। तो सबसे पहले साउंड 1 आएगा, फिर इजेक्शन क्लिक साउंड आएगा, फिर साउंड 2 आएगा। तो साउंड 1 और साउंड 2 के बीच में जो हार्ट साउंड 1 है और हार्ट साउंड 2 है, उनके बीच में हमें इजेक्शन क्लिक सुनाई देगा। और फिर साउंड 2 की सुनाई दे रहा है क्योंकि आयोटा और पल्मोनरी वॉल्व जो ओपन हुई थी वही क्लोज हो जाएगी। फिर साउंड 2 के बाद वापस क्या सुनाई देगा, ओपनिंग स्नैप साउंड सुनाई देगा। ओपनिंग स्नैप साउंड क्यों सुनाई दे रहा है, क्योंकि ये दोनों वॉल्व ओपन हो गई, ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल्व ओपन हो गई। फिर अगेन वही साइकिल रिपीट होएगा। तो अब हार्ट साउंड 1 देख लेते हैं, ये क्यों हो रहा है, क्लोजर ऑफ मिट्रल वॉल्व और ट्राइकस्पिड वॉल्व। तो ये हमने देख लिया था, राइट साइड में ट्राइकस्पिड वॉल्व क्लोज हो रही थी और लेफ्ट साइड में मिट्रल वॉल्व क्लोज हो रही थी। दोनों के बंद होने की वजह से हमें हार्ट साउंड 1 सुनाई दे रहा था, इसलिए यहाँ है M1 T1 C। M1 मतलब मिट्रल वॉल्व, T1 मीन्स ट्राइकस्पिड वॉल्व और C मतलब दोनों के क्लोजर की वजह से सुनाई दे रहा है। मैकेनिज्म आपको पहले ही बता दी थी कि सिस्टोल होता है, अट्रिया सिस्टोल होता है तो ट्राइकस्पिड वॉल्व और मिट्रल वॉल्व क्लोज हो जाते हैं। और ब्लड कहाँ ट्राई करता है एंटर होने को, एट्रियम से जाता है वेंट्रिकल में, ट्राई करता है कि वहाँ से अट्रिया से वेंट्रिकल में एंटर। अब दोनों वॉल्व तो क्लोज हैं, ये दोनों, ये हो गया, मैंने हार्ट का डायग्राम बनाई हूँ, ये 4 चैम्बर्स हो गए, ये ऊपर हो गया अट्रिया। लेकिन अब दोनों वॉल्व तो क्लोज है, लेकिन ब्लड क्या ट्राई कर रहा है, अट्रिया से वेंट्रिकल में आने के लिए। लेकिन वॉल्व क्लोज होने की वजह से क्या प्रॉब्लम हो सकती है कि जो 2 वॉल्व है उसमें बैक बल्जिंग हो सकती है, ये ऐसे बल्ज हो सकते हैं, ये ऐसे बल्ज हो सकते हैं। क्यों, क्योंकि ब्लड ट्राई कर रहा है, एंटर करने को ट्राई कर रहा है कि मैं अट्रिया से वेंट्रिकल में एंटर करूं, लेकिन दोनों वॉल्व क्लोज हैं तो चांसेस रहता है कि ये वॉल्व ऐसे बल्ज हो जाएं। लेकिन कॉर्डे टेंडिने मसल्स जो होती है वो मतलब इसको बल्जिंग को रोकती है। ये जो कॉर्डिने टेंडिने मसल होती है वो बल्जिंग को रोकती है और उसी वजह से दोनों के क्लोजर की वजह से एक वाइब्रेटरी साउंड सुनाई देगा वेंट्रिकल में, उसी से हार्ट साउंड 1 जनरेट होता है। तो इसका मैकेनिज्म आई होप क्लियर हो गया होगा। तो यही है मैकेनिज्म इसका, वॉल्व क्लोज होता है, अट्रिया से वेंट्रिकल में ब्लड ट्राई करता है एंटर होने में, लेकिन वॉल्व क्लोज है तो बैक बल्जिंग हो सकती है वॉल्व की। लेकिन बैक बल्जिंग कौन रोकता है, कॉर्डे टेंडिने मसल्स बैक बल्जिंग को रेजिस्ट करते हैं। और उस जो क्लोजर की वजह से जो वाइब्रेटरी साउंड, जो वाइब्रेशन वॉल्व में प्रेजेंट होती है, जो वाइब्रेशन जनरेट होती है क्लोजिंग की वजह से, उसकी वजह से हार्ट साउंड 1 जनरेट होता है। और इसका साइट कहाँ है, मैंने लोकेशन पहले ही बता दी थी, एपेक्स ऑफ हार्ट मतलब 5th इंटरकोस्टल स्पेस के लेफ्ट साइड में मिड क्लेविकुलर लाइन में हमें सुनाई देगा। तो मैंने लोकेशन का जो टेबल बनाई थी उसका ही लोकेशन है 5th लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस में। ये ऐसा पिच का साउंड है, ये हाई पिच का साउंड है। जो साउंड 1 है वो हाई पिच साउंड है, बेस्ट हियर्ड विद द डायफ्राम ऑफ द स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप में 2 पार्ट होती है, जैसे ये बेल हो गया छोटा वाला, और नीचे जो जिससे हम मतलब मोस्ट कॉमनली ऑस्कल्टेट करते हैं वो बड़ा वाला होता है बेल, और उसके ऊपर जो छोटा पार्ट होता है उसे नहीं, जो बड़ा वाला होता है सॉरी, वो होता है डायफ्राम, जिससे हम मोस्ट कॉमनली स्टेथोस्कोप से ऑस्कल्टेट करते हैं, और जो ऊपर होता है उसे कहते हैं बेल। तो जो हाई पिच का साउंड होता है, ये चीज़ हमेशा याद रखना है कि स्टेथोस्कोप में जो हाई पिच का साउंड होता है तो उसे हम स्टेथोस्कोप के डायफ्राम पार्ट से सुनते हैं। लेकिन जो लो पिच का साउंड होता है, उसके लिए हम बेल को यूज़ करते हैं। सो जो हार्ट साउंड 1 है
वो एक हाई पिच का साउंड है, तो हम स्टेथोस्कोप का डायफ्राम वाला पार्ट की हेल्प से हम उसे ऑस्कल्टेट करेंगे। फिर क्या बोल रहा है, कंपोनेंट क्या है, इसमें 2 कंपोनेंट है। क्यों, मिट्रल वॉल्व के क्लोजर भी हो रहा है और ट्राइकस्पिड वॉल्व का क्लोजर भी हो रहा है, तो इसमें मिट्रल वॉल्व का भी कंपोनेंट मिलेगा और ट्राइकस्पिड वॉल्व का भी कंपोनेंट मिलेगा। मिट्रल कंपोनेंट में क्या है कि मिट्रल वॉल्व का क्लोजर है, ट्राइकस्पिड में ट्राइकस्पिड वॉल्व का क्लोजर है, और जो कैरेक्टर है साउंड का वो लब है, जो हमें सुनाई देगा साउंड वो लब टाइप का सुनाई देगा, और इसका ड्यूरेशन प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन है। नेक्स्ट आता है हार्ट साउंड 2, occurs due to the closure of the aortic and pulmonary valve that is a semilunar valve। ये इसमें कार्डिक साइकिल में मैंने समझा दी थी कि आयोटा और पल्मोनरी वॉल्व दोनों के क्लोज होने की वजह से क्या साउंड जनरेट होता है, हार्ट साउंड 2, इसलिए से A2 और P2 कहा गया। A से आयोटिक वॉल्व, P से पल्मोनरी वॉल्व, दोनों के क्लोजर की वजह से हमें साउंड 2 सुनाई दे रहा है। तो इसमें भी 2 कंपोनेंट होंगे, आयोटिक वॉल्व के क्लोजर की वजह से आयोटिक कंपोनेंट होगा और पल्मोनरी वॉल्व के क्लोजर की वजह से पल्मोनरी कंपोनेंट होगा। तो ये चीज़ याद रखना है कि A2 इज़ फॉलोड बाय द P2। तो सबसे पहले हमें A2 सुनाई देगा, फिर उसके बाद हमें P2 सुनाई देगा। तो ये पहले A2 है फिर P2 है, तो फर्स्ट A2 सेकेंड P2, और दोनों के बीच का ड्यूरेशन कितना है, 30 मिली सेकेंड। टाइम लैग बिटवीन A2 एंड P2 इज़ 30 मिली सेकेंड, कॉल्ड एज अ फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग। तो दोनों के बीच का ड्यूरेशन कितना है A2 और P2 का, 30 मिली सेकेंड, और इसी को हम क्या कहते हैं, फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग, बेस्ट अप्रिशिएटेड एट द टाइम ऑफ द इंस्पिरेशन। तो हमें A2 और P2 कब सुनाई देता है, जब पेशेंट इंस्पायर करेगा, जब पेशेंट गहरी सांस लेगा, डीपली इंस्पायर करेगा, तब हमें A2 और P2 अच्छे से सुनाई देगा। इसका साइट का है, प्लेस स्टेथोस्कोप एट द अर्ब्स पॉइंट, जो मैंने इधर अर्ब्स पॉइंट का लोकेशन बताई थी, ये अर्ब्स पॉइंट के उसमें हमें हार्ट साउंड 2 सुनाई देगा। लेफ्ट साइड ऑफ द चेस्ट, थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस, पैरास्टर्नल लाइन, ये इसकी लोकेशन हो गई। पेशेंट आस्क्ड टू टेक डीप इंस्पायर एंड होल्ड द ब्रेथ टू चेक द स्प्लिटिंग ऑफ द S2 एट द अर्ब्स पॉइंट। तो जब हम पेशेंट को बोलते हैं गहरी सांस लो और सांस को रोक कर रखो, तो हम इसकी स्प्लिटिंग भी चेक कर लेते हैं साउंड 2 की। तो स्प्लिटिंग अगर 30 मिली सेकेंड से कम होएगी तो उसे हम कहते हैं नैरो स्प्लिट। अगर इन दोनों की स्प्लिटिंग 30 मिली सेकेंड से A2 और P2 की स्प्लिटिंग 30 मिली सेकेंड से ज़्यादा होएगी तो हम उसे कहते हैं वाइड स्प्लिटिंग। फिर एक होता है इजेक्शन क्लिक, मैंने बताई थी साउंड 1 जनरेट होगा, उसके बाद इजेक्शन क्लिक आएगा। तो इजेक्शन क्लिक आफ्टर साउंड 1, S1 के बाद हमें सुनाई देगा। और क्यों सुनाई देता है, क्योंकि आयोटिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व जब ओपन होते हैं उसकी ओपनिंग की वजह से हमें इजेक्शन क्लिक सुनाई देगा। और एक होता है ओपनिंग स्नैप, ये कब सुनाई देगा, S2 के बाद में, हियर्ड आफ्टर S2 ड्यू टू द। और ये क्यों सुनाई देता है, जब मिट्रल वॉल्व और ट्राइकस्पिड वॉल्व ओपन होते हैं। सो यहाँ मैंने लिख दी हूँ कि सबसे पहले साउंड 1 जनरेट होगा, फिर इजेक्शन क्लिक आएगा, इजेक्शन क्लिक के बाद हार्ट साउंड 2 आएगा और उसके बाद ओपनिंग स्नैप आएगा। तो अब देख लेते हैं हार्ट साउंड का जो 2 है, सेकेंड हार्ट साउंड, उसका कैरेक्टर क्या है, डब सुनाई देगा, हायर देन S1 एंड हाई पिच साउंड। S1 से ज़्यादा हायर रहेगा और ये भी हाई पिच साउंड है। तो बेसिकली ये भी डायफ्राम ऑफ द स्टेथोस्कोप, जो स्टेथोस्कोप का डायफ्राम वाला पार्ट होता है वो ऑब्वियसली हाई पिच साउंड सुनने के लिए यूज़ किया जाता है। तो हार्ट साउंड 1 भी हाई पिच है, हार्ट साउंड 2, S2, S1 दोनों ही हाई पिच साउंड है, तो दोनों ही स्टेथोस्कोप के डायफ्राम वाले पार्ट से हियर्ड होंगे। ड्यूरेशन कितना है, 0.11 सेकेंड का है। टाइम जस्ट आफ्टर द एंड ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल, तो जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल के जस्ट बाद हमें हार्ट साउंड 2 सुनाई देगा। नेक्स्ट आता है हार्ट साउंड 3, अकर्स ड्यू टू द रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग एंड इमीडिएटली आफ्टर ओपनिंग ऑफ द मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व। जैसे ही रैपिडली वेंट्रिकल में ब्लड फिल होता है, जैसे मैंने बोली थी जो 70% ब्लड जो इसमें वेंट्रिकल में फिल हो रहा है, यहाँ 30% तो स्टार्टिंग में फिल हो गया था, जो रैपिड 70% वेंट्रिकल में फिल हो रहा है किसकी वजह से, जब ये दोनों वॉल्व ओपन हो रहे हैं, कौन से, ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड मिट्रल वॉल्व, इन दोनों ओपनिंग की वजह से जो रैपिडली वेंट्रिकल में फिलिंग हो रही है ब्लड की, उसकी वजह से जो हार्ट साउंड जनरेट होता है वो हो गया हार्ट साउंड 3। रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग किसकी वजह से, ओपनिंग ऑफ मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व। इसका कैरेक्टर क्या है, लो पिच का साउंड है, सॉफ्ट कैरेक्टर का है, शॉर्ट है, वीक साउंड है। और वो सब कैसे थे, हार्ट साउंड 1 और हार्ट साउंड 2 वो हाई पिच थे, और ये कैसा है, थर्ड वाला लो पिच है। लो पिच है तो बेल ऑफ द डायफ्राम से सुनाई देगा, जो स्टेथोस्कोप का बेल वाला पार्ट है उससे हम सुनेंगे। और इसका साउंड कैसा सुनाई देगा, टा, जैसे पहला वाला था लब, दूसरा वाला था डब, और इसका साउंड कैसा सुनाई देगा हमें, टा। अर्ली डायस्टोलिक साउंड है, देयरफॉर S3 ऑल्सो कॉल्ड एज अ प्रोटो डायस्टोलिक साउंड एंड द वेंट्रिकुलर गैलोप। तो ये एक अर्ली डायस्टोलिक साउंड है
और इसको और क्या बोलते हैं, प्रोटोडायस्टोलिक साउंड भी बोलते हैं एंड वेंट्रिकुलर गैलप भी बोलते हैं। और ये भी हमें इसका साइड लोकेशन क्या है, एपेक्स ऑफ द हार्ट में सुनाई देगा। बेल ऑफ द स्टेथोस्कोप से सुनाई देगा। इसका ड्यूरेशन कितना है, 0.12 और 0.18 सेकेंड के बाद सुनाई देगा, जब S2 के 0.12 और 0.18 सेकेंड के बाद सुनाई देगा। और इसका खुद का ड्यूरेशन वैसे 0.1 सेकेंड है। तो S3 फिजियोलॉजिकल भी हो सकता है, पैथोलॉजिकल भी हो सकता है, ये चीज़ याद रखना है। S3 फिजियोलॉजिकल नॉर्मल भी सुनाई दे सकता है और पैथोलॉजी किसी डिजीज़ वाले कंडीशन में भी सुनाई देता है। लेकिन जो S4 है वो हमेशा ऑलवेज पैथोलॉजिकल रहेगा। अगर पेशेंट में किसी टाइप की डिजीज़ रहेगी, हार्ट की डिजीज़, लंग्स की डिजीज़, कोई बीमारी रहेगी, तभी हमें S4 सुनाई देगा। लेकिन S3 फिजियोलॉजिकल भी हो सकता है और पैथोलॉजिकल भी हो सकता है, कि नॉर्मल भी हमें सुनाई दे सकता है, कोई डिजीज़ कंडीशन में भी सुनाई दे सकता है। तो फिजियोलॉजिकली हमें कब कब सुनाई देगा, अनीमिया में, प्रेगनेंसी में, कोई न्यूबॉर्न बेबी है तब, हाइपरपायरेक्सिया बहुत ज़्यादा हाई फीवर है तब, यंग अडल्ट्स में, और अगर कोई अंडर 40 एज का है तो हमें नॉर्मली फिजियोलॉजिकली हार्ट साउंड थर्ड सुनाई दे सकता है। पैथोलॉजिकल में जब 40 ईयर से ज़्यादा एज हो गई है, लेफ्ट वेंट्रिकल फेल हो गया है, राइट वेंट्रिकल में फेलियर हो गया, आयोटिक रिजर्जिटेशन, ये सब पैथोलॉजी में, इन सब डिजीज़ कंडीशन में हमें तब हार्ट साउंड 4 सुनाई देगा। अब आते हैं हार्ट साउंड थर्ड सुनाई देगा। अब आते हैं हार्ट साउंड 4 में। तो ये ऑलवेज पैथोलॉजिकल है, इसे याद रखना है कि ये नॉर्मली हमें फिजियोलॉजिकल नहीं सुनाई देता है। जब डिजीज़ कंडीशन रहेगी पेशेंट में तभी हमें सुनाई देगा। अकर्स ड्यू टू द फोर्सफुल एम्प्टिंग ऑफ द एट्रियम इनटू द स्टिफ नॉन कॉम्प्लिएंट वेंट्रिकल। जैसे ये हार्ट हो गया, ऊपर अट्रिया हो गया एंड नीचे वेंट्रिकल हो गया। तो जब वेंट्रिकल में हाइपरट्रॉफी हो जाती है, जैसे ये राइट साइड के वेंट्रिकल में हाइपरट्रॉफी हो गई है, एनलार्ज हो गया है, वेंट्रिकल टाइट हो गया है, स्टिफ हो गया है, तो क्या करेगा, अट्रिया से ब्लड आने के लिए ज़्यादा फोर्स लगाएगा। अट्रिया जो एट्रियम है वो ज़्यादा फोर्स लगाएगा कि वेंट्रिकल में ब्लड जाए। क्यों फोर्स ज़्यादा लगा, क्योंकि वेंट्रिकल में हाइपरट्रॉफी हो गई है, वेंट्रिकल स्टिफ हो गया। तो इस कंडीशन में जो हार्ट साउंड सुनाई देता है उसे हम कहते हैं हार्ट साउंड 4। तो यही लिखा है, फोर्सफुल एम्प्टिंग कौन कर रहा है, ब्लड की, एट्रियम कर रहा है। क्यों, क्योंकि वेंट्रिकल क्या हो गया, स्टिफ हो गया है, उसमें हाइपरट्रॉफी हो गई है, और इस फोर्सफुल एम्प्टिंग ऑफ ब्लड की वजह से हमें क्या सुनाई दे रहा है, हार्ट साउंड 4, S4 सुनाई दे रहा है। इसका दूसरा नाम क्या है, प्री सिस्टोलिक और दी एट्रियल गैलप। एट्रियल गैलप क्यों, क्योंकि एट्रिया को ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ रहा है, ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ रहा है, इसलिए इसका नाम एट्रियल गैलप भी है और प्री सिस्टोलिक हार्ट साउंड भी है। इसका लोकेशन कहाँ है, एपेक्स में भी ये सुनाई देगा। थर्ड वाला भी एपेक्स में था, फोर्थ वाला भी एपेक्स में है। हियर थ्रू द बेल ऑफ द स्टेथोस्कोप मीन्स लो पिच का साउंड है, इसलिए स्टेथोस्कोप के बेल वाले पार्ट से सुनाई दे रहा है। कैरेक्टर लो पिच और शॉर्ट साउंड है। टाइमिंग क्या है, इमीडिएटली बिफोर द S1 एंड दी आफ्टर S3। S1 के जस्ट पहले सुनाई देगा और S3 के बाद सुनाई देगा। इसका ड्यूरेशन वैसे एग्जैक्टली पता नहीं है, लेकिन 0.2, 0.02 और 0.04 सेकेंड का होता है। कॉजेज़ इसमें कौन कौन सी पैथोलॉजी में हमें सुनाई देगा, सिस्टमिक हाइपरटेंशन में, लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रॉफी जो मैंने अभी बताई, हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी, ये सब राइट वेंट्रिकल हाइपरट्रॉफी, इन सब डिजीज़ कंडीशन में, इन सब पैथोलॉजी में हमें हार्ट साउंड 4 सुनाई देगा।